संत मस्कीन सिंह जी जिहड़े ने ना उन्हां दियां जिन्नियां भी कथावां सुणियां ने उन्हां दी गल दे विच कोई ना कोई लॉजिक जरूर हुंदी है। मतलब लॉजिक दे नाल प्रूफ दे नाल गल करदे ने, लेकिन उहदे बावजूद भी मतलब वेखण विच इह आया कि उहनां दे कई मुखालफीन मतलब उहनां दे उत्ते उहनां दे खिलाफ गल्लां गुल्लां करदे ने। ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਵੀਡੀਓ ਹੋਏਗੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਵੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਮੁਖਾਲਫੀਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਮਿਲੇਗਾ, ਮਤਲਬ ਮੂੰਹ ਤੋੜ ਜਵਾਬ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਅੱਜ ਦੀ ਕਥਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦੇਗੀ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਫੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕਥਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸੁਣੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੌਜਿਕ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵੀ ਤੁੱਕੀ ਬੰਦਾ ਗੱਲ ਕੋਈ ਕਰ ਦਵੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ, ਔਰ ਲੈਸਨ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਵਧੀਆ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਨਸਾਨ ਨੇ, ਚਲੋ ਇੱਕ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰੀਚਰ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਸਿੱਖ ਰਿਲੀਜਨ ਦੇ। ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀਡੀਓ ਇਹ ਸੁਣਨੇ ਆ ਜੀ। ਤਾਂ ਦੀ ਭੁੱਖ ਨੇ ਇਤਨਾ ਖੂਨ ਖਰਾਬਾ ਕਰਾਇਆ, ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਬੋਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਲੋਕੀ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਕੌਮ ਦੀ ਸੀਮਾ ਵਧੀ ਹੋਈ ਕਿਸੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਭ੍ਰਸ਼ਟ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਇਸਤਰੀ ਨੂੰ ਗਨਕਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਪੁਰਸ਼ ਨੂੰ ਬਲਾਤਕਾਰੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਇਹ ਸਾਹਿਤ ਅਸ਼ਲੀਲ ਹੈ, ਅਸ਼ਲੀਲ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਲਮ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਬਥੇਰਿਆਂ ਨੇ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਬਥੇਰਿਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਹਾਂ ਜੋ ਉਸ ਕਲਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਿਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਲਿਖਿਆ, ਔਰ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਲਿਖਤਾਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਭੰਡਿਆ, ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਏ, ਲੇਕਿਨ ਦਲੀਲ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਦਲੀਲ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਚੂੰਕਿ ਦਸਮ ਗ੍ਰੰਥ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਾਣੀਆਂ ਵੀ ਨੇ ਜੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆਂ ਜਪੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਇਹ ਬਾਣੀ ਹੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦੀ, ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਦ ਮੈਂ ਕੁਛ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ, ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ, ਅੱਜ ਨਾ ਸੁੱਤੀ ਕੰਤ ਸਿਉ ਅੰਗ ਮੁੜੇ ਮੁੜ ਜਾਏ, ਜਾਏ ਪੁੱਛੋ ਦੁਹਾਗਣੇ ਤੁਮ ਕਿਉਂ ਰਹਿਣ ਰਿਹਾ, ਗਿਆਨ ਰਾਓ ਜਬ ਸੇਜੇ ਆਵੇ ਤੋ ਨਾਨਕ ਭੋਗ ਕਰੇ। ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਪੰਕਤੀਆਂ, ਫਿਰ ਕੇਸ ਦੇ ਅਰਥ ਕਰੋਗੇ? ਠੀਕ ਹੈ ਆਤਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਮਿਲਣ, ਲੇਕਿਨ ਉਦਾਹਰਣ ਪ੍ਰਮਾਣ, ਠੀਕ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਰਸ ਲਈ ਪ੍ਰਮਾਣ ਛੋਟੇ ਹੋਣਗੇ, ਪੂਰਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਉਂ ਉਹ ਪੂਰਨ ਹੈ। ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਪੂਰਨ ਪ੍ਰਮਾਣ ਮਿਲ ਸਕਦਾ, ਪ੍ਰਤੱਖ ਪ੍ਰਮਾਣ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਉਦਾਹਰਣ ਤੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ। ਔਰ ਐਸੀਆਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਕਹੀ। ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਚ ਰਵਿਦਾਸ ਵੀ ਖੁੱਲ ਕੇ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਖੁੱਲ ਕੇ ਬੋਲ ਰਹੇ। ਸਮਾਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੀਮਤ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਲੀਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਜੇ ਕ੍ਰੋਧ 'ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕਿਤਨਾ ਦੁਸ਼ਟ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ, ਕਿਤਨਾ ਮੂੜ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਲੋਭ 'ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕਿਤਨਾ ਬੇਈਮਾਨ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਠੱਗ ਚੋਰ ਡਕੈਤ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ। ਜੇ ਹੰਕਾਰ 'ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕਿਤਨਾ ਕਾਤਲ ਕਸਾਈ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ। ਜੇ ਮੋਹ 'ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕਿਤਨਾ ਸਵਾਰਥੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ। ਇੱਕੋ ਹੀ ਵਿਸ਼ਾ ਕਾਮ, ਇਸ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਔਰ ਆਪ ਸੁਣ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੋਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਪੰਜਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮੂਲ ਕਾਮ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਥੱਲੇ। ਜਦ ਵੀ ਗਿਣਤੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਸਰਦਾਰ ਇਹੀ ਹੈ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਹੰਕਾਰ, ਇਹਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਿਰਮੌਰ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਔਗਣ ਨੇ, ਮਨੁੱਖ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰਤੀ ਵੀ
काम की पूर्ति लई करदा। धन वध गया सी नवाब कोल निजाम हैदराबाद दे, तां उस दियां 600 बेगमां सन, जे धन ना वधदा ते प्रभता ना वधदी हंकार करके, ते 600 बेगमां कोई महाराजा 400 महाराणियां, और दुराचारी किसनों कहते हैं, बलात्कारी किसनों कहते हैं। इस वक्त मराकश दे नवाब दियां 1000 बेगमां ने, इस वक्त दुराचारी किसनों कहते हैं, बलात्कारी किसनों कहते हैं, और किसनों बलात्कारी आखोगे। धन भी इस वास्ते वधाया, प्रभुता भी मराकश दे नवाब ने इस वास्ते वधाई, मैं 1000 बेगमां रख सका। हैरानगी दी गल, इस शब्द दे खुलासा यही है। सीमत दायरे च मैं थोड़े सामने ये विचारां रखांगा। मनुख दे अंदर कामना गर्दिश करदी है, कामना दा चक्कर ही जन्म मरण दा चक्कर बनदा, कामना दा चक्कर ही संसार दा चक्कर बनदा। जिवें खंडा साडा धार्मिक चिन्ह है, धन गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज की बाणी, प्रथमे खंडा साज के जिन सब संसार उपाया। पहले प्रभु ने शक्ति बनाई, वो जो सीधा खंड है शक्ति का प्रतीक है, शक्ति तो संसार बने। फिर संसार का जिहड़ा रूप दिखाया गोलाकार खंडे ना, धरती ब्रह्मंड, एक गोलाकार ब्रह्मंड शक्ति तो पैदा होया। फिर दोवें पासे कृपाना, शक्ति ने ही संभालिया होया इसनों, निर्गुण रूप दे ते सरगुण रूप दे, ऐं दो खंडे दी व्याख्या। सरगुण ते निर्गुण रूप दे च उसने ब्रह्मंड नूं संभालिया होया। सारी उत्पत्ति खंडे तो हुई, शक्ति तो हुई, तो जो उत्पत्ति हुई वह सारे दा सारा सब कुछ गोलाकार है, तो गोला ब्रह्मंड दा रूप पेश कीता है। इस तरह महात्मा बुद्ध बोधियां दा जिहड़ा धार्मिक चिन्ह है चक्कर है, संसार चक्कर है, मनुख इस दे गर्दिश करता रहता है, घूमता ही रहता है, घूमता ही रहता है, आवने जावने इस दे मुकदे ही नहीं। गोलाकार कामना मनुख नूं घुमाई फिरदी है। हुण ध्यान नाल सुनना, धन दी कामना, धन मिल गया है कामना रुकदी नहीं, विश्राम नहीं करदी। प्रभुता दी कामना घूमदे आया वह भी मिल गई, कामना इत्थे भी विश्राम नहीं करदी, चल पैंदी है। फिर पुरश दे अंदर इस्त्री दी कामना, इस्त्री दे अंदर पुरश दी कामना, इत्थे कामना थोड़ा जिहा विश्राम करदी है। इस वास्ते भारत दे तमाम ऋषियां ने इस्त्री नूं कामणी कह दिता, पुरश नूं कामदेव कह दिता, थोड़ा जिहा विश्राम करदी। धन गुरु तेग बहादुर साहब, कहो कहा अपने अधम आई, उर्जियो कनक कामने के रस, नहीं की रत प्रभगास। इन्हें प्रभु दी कीर्ति नहीं गाई, कारण रोक लिया किधरे कनक ने किधरे कामने ने। स्त्री नो कामना दी मणि आख दिता, पुरुष इत्थे विश्राम करता है, उदी कामना कुछ देर लई इत्थे रुकदी है, ना प्रभता ते रुकदी है, ना धन ते रुकदी है, होर अग्गे होर अग्गे होर अग्गे थोड़ा जिहा इत्थे रुकदी। स्त्री दी भी ये कामना ना धन ते रुकदी है, ना प्रभता ते रुकदी है, रुकदी है थोड़ा जिहा पुरुष ते, तो पुरुष उस लई कामदेव बन जांदा है, स्त्री पुरुष लई कामणी बन जांदी है। छलक कनक कामने, छले कनक कामने, संस्कृति श्लोक गुरु अर्जन देव जी, बड़ा जिक्र है इस दे। कहो कहा अपने अधम आई। लो जी, ऐसी कथा उन्होंने स्पीच सी, संत मतलब मस्कीन सिंह जी जेड़े ने
अच्छा उन्होंने वेखो कि किड्डी मतलब वधिया गल कीती है कि महाराजे मतलब उदों हजार हजार रिसेंटली उन्होंने क्या दस्सिया कि किसी दी मतलब मराकेश इन्नियां मराकश दे विच मतलब इन्नियां बीबियां जिहड़ियां हजार हैं। बीवियां ने उन्होंने यार बाकी मतलब मेरे हिसाब से उन्होंने ऐ दस्या कि अगर मर्द है ना एक चीज है ना वो दस रहे ने कि हुण फॉर एग्जांपल अपना प्रेसिडेंट होवे या प्राइम मिनिस्टर होवे वो अगर उन्हें किसी के उत्ते दिल आ रहा है किसी कुड़ी के उत्ते मतलब अगर वो डायरेक्टली विदाउट मैरिज उन्होंने कुछ कहेगा तो की वो गुनाह दे जुमरे गुनाह दे जिम्मे, मतलब वो चा सारे वो गुनाह दे जिम्मे नहीं वो कर हाँ वो भी गुनाह ही रहे ने किस्म का हाँ इन्हें कि शब्दियाँ वो कर उहदे कोल पावर है अपने पावर का नजायज़ फायदा उठा नजायज के किसी फायदा नूं भी वो कहेगा तो हर कुड़ी जिहड़ी है वो तैयार हो हाँ जाएगी ब्याह करन लई। तो वो मतलब 1,000 बीवी ना मतलब जाहर है हवसी है होर की है 1,000 समझ नहीं आउंदी मतलब इन्नी बीवी एक संभालनी एडी औखी मतलब तो इन बीवियां नूं किदां मतलब वो फिर जाहर है कि 1,000 यार मतलब समझ तो ही वो बंदा एक बारी खुद हिल जाता है कि यार 1,000 बंदे तो अपनी बुढ़िया भुल जाती होनी ने अपनी बुढ़ी नूं बंदा आंदा होगा कहीं भैने तू कौन है तेनों कितने वेख्या थोड़ी देर कि मतलब ये जड़ी है 1,000 कोई थोड़ी 1,000 बड़ी तादाद है आहो नहीं गल समझाने का तरीका से जैसे असीं उन्होंने कहा ना कि उन्होंने उन्हां कहा दी ये तरीका है मतलब एक चीज एक बंदा समझाने जो है वो बलात्कार करता है या रेप हो रहे हैं रेप केसिस हो रहे हैं उन्हों असीं उन्होंने तो उत्ते गुनाहगार असी असी नहीं उन्होंने गुनाहगार आख देने हैं। लेकिन एक बंदा 1,000 ब्याह करके बैठा है जी उन्हें क्यों 1,000 बुढ़िया बना के बह गया तो की ये गलत नहीं गा वो बलात्कार नहीं गा वो मतलब गलत नहीं गा। वेखो शादियां मतलब अपने हुण अगर मैं इस्लाम के अकॉर्डिंगली गल करा कि अपने जी मुसलमानों के ये है मुस्लिम फैमिली के चार शादियां जायज ने लेकिन वेखिया ने कभी चार अपनी पूरी फैमिली दसो किसी दिन चार है ने कौन नहीं गया मतलब की कि एक जायज क्यों सन इस तरीके नाल कि उदो जड़िया जंगा ने ना उदो होंदिया सन बंदे जड़े ने जंगा लड़ते सन और फ्यूचर की भी प्रीडिक्शन इस्लाम के अकॉर्डिंगली ये है कि जी जड़े औरतां होनियां ने उन्हां दी तादाद ज़्यादा होनी है मर्द जड़े ने बंदे घट जड़े घट ने उन्हां होनी दी तादाद घट होनी है फ्यूचर दे विच जाके जिवें जिवें आबादी वधण डई है। उस वेले की होना है कि एक बंदे नूं चार चार औरतां नाल विआह करना पएगा एक बंदे नूं चार चार औरतां नाल विआह करना पएगा तां जाके जिहड़ी है सिस्टम जिहड़ा है वो सीधा होएगा फ्यूचर दे विच मतलब इस करके है। ये नहीं कि तुसीं हुण तुसीं चार चार करके बह जाओ तो बेचारे कई छड़े टुरे फिरन उन्हां नूं लब्भण ना दे तुसीं चार मतलब करके बह जांदे हो और कई मौलवी जड़े ने जिहड़े मतलब शकीन मजाज मौलवी ने उन्होंने गल फड़ ली कि यार चार जायज ने मतलब करनिया ही चार ने और मोस्टली कई मौलवी वेख्या कि तीन तीन दो दो तीन दो तीन दो दो कीतियां कीतियां होंगे होंदियां ने उन्होंने। लेकिन ये है कि अगर तुसी दो शादियां करते हो ते इस्लाम दे अकॉर्डिंगली गल करन दिया दोवां दे हकूक उन्होंने पूरे दोवां दे करो हकूक तुसी जे पूरे कर सकते हो ते इजाजत है। ये नहीं कि एक बेचारी ने तुसी रोंदी फिरदी है दूजी ने तुसी सैर कराते फिरते हो जाके तो टूर कराते हो जी आस्ट्रेलिया ले फिरते हो कैनेडा ले फिरते हो तो दूजी बेचारी उसे धक्के खाती फिरती है। नहीं जे दोवां तुसी बराबर कर रख सकते हो तो फिर लेकिन वो 1,000 दी मैनू मतलब नहीं समझ आउंदी मराकश वाला जिहड़ा भाई है वो हाँ मतलब जैनमन है राजे महाराजिया दी पहले इन्नी बुढ़िया होंदिया सन ते मेरिया तो जे 1,000 होन ते मैं ते उज मुक जाऊंगा ते यहां मैनू ते लभण पता ही नहीं लगना कि हुण केड़ी केड़ी है ते किहदी किहदी है और फिर जाहिर है फिर डोनेट ही करनिया पैणगियां तां किसे नूं कि भरावा कोई तू संभाल लै कोई मैं डेफिनेटली सीधी जी गल है इवें ही होएगा। बाकी समझते ते बाकी ये है संत जी होना ने मतलब सही गल्लां सही गल्लां कीतियां उन्होंने वाकई वधिया कीतियां ने बहुत और इन्हां दे वीडियो बहुत अच्छे होंदे ने हाँ इस करके मैं वही कह रहा तो था कि इन्हां दे जिहड़े स्पीच होंदे ना वो मतलब मीनिंगफुल होंदे ने मीनिंगलैस नहीं होंदे कि कई बंदे ने एवें ही अपनी मारदे रहिंदे ने लेकिन नहीं लेकिन वो इन्हां दे वीडियो वाकई बहुत अच्छे होंदे ने। बिल्कुल एक पॉइंट ऑफ व्यू ना गल दसदे ने कि जो अगले बंदे नु समझ भी आंदी है हाँ चलो बाकी जी वीडियो कितना लगा थानू कमेंट तुसी जरूर करियो ते शेयर लाजमी करियो जे कोई गल्लां चंगी जे कोई माफ़ी चाहुंदा वा जे किसी कोई गलत गल या कोई मतलब किसी ने कोई बुरा लग्या होवे क्योंकि कईयां दियां दो दो तीन तीन बीवियां हो सकदा होण ते ओह मेरियां गल्लां सुण के ते मैनूं गालां कढ़दे होण इहनां दी कोई गल नहीं अगर तुसी इंसाफ करन डए हो तुसी इत्थे दाल दे नाल चलन डए हो ते कोई इशू नहीं लेकिन 1,000 वाली समझ नहीं आउंदी दो चार दो ते एक औखी अजकल हर बंदा ब्याह बारे बंदे नूं पता है कि एक चा मार देंदी है तो उस तो बाद फिर अगे जिहड़ा हालात किदां मतलब 1,000 डोनेशन वाली गल है।